अरे चिंटू, तू कागज को ध्यान से पकड़, कहीं तू गिर ना जाए। अरे हम हैं खेत के मालिक, ये कागज कहाँ से आया? इन्होंने तो मुझे बंद कर दिया यार। अरे चिंटू, हमारे मालिक किधर गए? हमको दिखाई नहीं दे रहे। मालिक, ओ मालिक। साला हरामखोर, मुझे पेपर के नीचे डाल दिया और मालिक मालिक चिल्ला रहा है। यार एक काम भी ढंग से नहीं होता तुझे। अबे यार, इसको कौन समझाएगा? अरे चिंटू रुक जा, तेरे बाप ने ऐसा किया था क्या भाई? ला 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 ला, चलो इस कटरे का लेकर जाते हैं। अरे ये क्या हो रहा है? एक साइड क्यों ज्यादा भारी लग रहा है? अरे तू कहाँ से आया भाई? सच में चिंटू तू पागल है।